नमस्कार, मैं राजेश मांझी और आप देख रहे हैं एमपी विश्वास न्यूज। सीहोर जिले में मानसून पूरी तरह सक्रिय हो गया है। पिछले 24 घंटों से हो रही झमाझम बारिश ने जिले की तस्वीर बदल दी। अच्छी बारिश से नदी नाले लबालब हो गए हैं और कई नदियां जलस्तर तेजी से बढ़ गया है। बारिश ने किसानों के चेहरे पर मुस्कान ला दी। खेतों में पानी की अच्छी आवक हुई है, जिससे खरीफ फसलों के लिए अनुकूल माहौल बन गया है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि नदी पूरे उफान पर बह रही है। तेज बहाव के साथ बड़ी मात्रा में पानी गुजर रहा है, जो लगातार हो रही बारिश की तस्वीर बयां कर रही है। ऐसे में नदी नालों के आसपास जाने या उन्हें पार करने का प्रयास करना जोखिम भरा हो सकता है। मौसम विभाग के अनुसार जिले में आने वाले दिनों में बारिश का दौर जारी रहने की संभावना है। ऐसे में प्रशासन ने नागरिकों से सावधानी बरतने और तेज बहाव वाले क्षेत्रों में दूर रहने की अपील की है। फिलहाल सीहोर जिले में अच्छी बारिश से जहां किसानों को खुशी का माहौल है, वहीं प्रशासन की हालात पर लगातार नज़र बनाए हुए हैं। ब्यूरो रिपोर्ट एमपी विश्वास न्यूज, सीहोर।